दोस्तों, आज हम लोग चेक करेंगे कि ये चैम्बर में जो मोबिल लगा है, ये मोबिल लीकेज कहाँ से हो रहा है। आखिरकार ये मोबिल कहाँ से लीकेज करके नीचे की ओर आ रहा है। तो चैम्बर के चारों ओर आप लोग देख सकते हैं कि चारों ओर मोबिल लगा है। तो ये है टेपिट कवर। इसका साइड में जो रबर होता है, इसका रबर चारों ओर बैठता है। और आप देख सकते हैं कि ये चारों ओर अभी भी मोबिल लीकेज जो हुआ था, ये चारों ओर अभी भी मोबिल लगा है। तो आप लोग ये देख सकते हैं, ये रहा मोबिल। आगे भी है, इंजेक्टर की चारों ओर भी लगा है मोबिल। यहाँ से नीचे की ओर गया मोबिल। तो इन सब प्रॉब्लम के लिए वो टेपिट कवर का जो गैस्केट होता है, गैस्केट का मतलब वो रबर, इसको चेंज कर देंगे हम लोग। नया लगा रहा है अभी। नया लगाने कंप्लीट अच्छी तरफ से लगा के, उसके बाद इसके ऊपर हम लोग एनाबॉन से अच्छी तरफ से लगा देंगे। एनाबॉन अच्छी तरफ से लगाएंगे ताकि कोई भी साइड छूट ना जाए, दोबारा से वहाँ से लीकेज हो। तो लीकेज का प्रॉब्लम के लिए ऐसे करना चाहिए कि एनाबॉन लगा देने से 100% लीकेज का प्रॉब्लम का वो झंझट ख़त्म हो जाता है। तो हम लोग अभी एनाबॉन से अच्छी तरफ से लगा देंगे ताकि दोबारा से लीकेज का यहाँ से लीकेज होने का कोई प्रॉब्लम ना हो। तो जहाँ पर ये एनाबॉन का जो गैस्केट का मतलब टेपिट कवर बैठेगा, वहाँ पर अच्छी तरफ से कपड़ा से हम लोग सफाई कर लेंगे वो मोबिल, ताकि मोबिल में अगर ये गैस्केट बैठेगा तो नहीं चिपकेगा। इसलिए अच्छी तरफ से कपड़ा से हटा के उसके बाद हम लोग टेपिट कवर बिठाएंगे, और अच्छी तरफ से बिठाएंगे ताकि कहीं से भी वो लीकेज होने का खतरा ना हो। तो अभी देख सकते हैं कि ये हम लोग के टेपिट कवर लगा लिया। अभी हम लोग टेपिट कवर का जो नट बोल्ट है, वो पहले चारों ओर नट बोल्ट थोड़ा हल्का से लगा लेंगे। हल्का से लगा के उसके बाद टी हैंडल से धीरे धीरे एक एक करके हम लोग टाइट करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि टी हैंडल से टाइट कर रहे हैं हम लोग। साइड का जो नाट है वो 10 नंबर टी हैंडल से ही टाइट नहीं होगा, तो 10 नंबर गुटी से टाइट करना पड़ता है। तो देख सकते हैं 10 नंबर गुटी से हम लोग टाइट कर रहे हैं अभी। और ये रहा जो इंजेक्टर का जो लॉक होता है, इंजेक्टर का तो लॉक बैठा नहीं, तो इसका कवर अंदर चला गया था, तो कवर हटा के हम लोग फिर से ये लॉक लगा देंगे। तो इंजेक्टर का काम कंप्लीट हो गया। तो अभी हम लोग को साइड का जो पाइप है, उसको ऊपर एक लॉक है, पाइप लगाने के बाद प्लास से उसका जो लॉक होता है वो दबा के वो उसका पाइप का मुँह के सामने लगा देंगे। और प्लस से जब उसका नॉक है अच्छी तरफ से लगा देंगे और चेक कर देंगे कि अच्छी तरफ से लगा कि नहीं। हाँ, लग गया, ठीक है, ओके। तो लगाना हो गया अभी। तो अभी हम लोग वो जो टाइमिंग बेल है, उसका बेल का जो कवर है, टाइमिंग बेल का कवर, उस कवर को लगा देंगे। ये देख सकते हैं कि टाइमिंग बेल लगा है अभी भी, ये सब पुली है। तो अभी हम लोग टाइमिंग बेल का कवर लगा देंगे अच्छी तरफ से। और ये कवर भी लगाने में कोई गड़बड़ हो गया तो टाइमिंग बेल का बहुत सारा प्रॉब्लम आ सकता है। तो इसे नीचे और आगे पीछे देख लेना चाहिए कि टाइमिंग कवर बैठा कि नहीं, सही तरफ से बैठाना चाहिए।